इसका डीबी किलर निकाल के तो गाइज इस पार्ट को इसमें अटैच करने के लिए बाइक में हमें सबसे पहले इस पार्ट को ओपन करना पड़ेगा। देन फिर इसके दो नट लगे हुए हैं यहाँ पे एग्जॉस्ट वाले, वो नट ओपन करना पड़ेंगे एंड एग्जॉस्ट का ये वाला नट भी हमें निकालना पड़ेगा। तो देरी ना करते हुए पहले एग्जॉस्ट को डीअटैच करते हैं। फाइनली हमारा एग्जॉस्ट जो है वो निकल चुका है, आप देख ही सकते हैं। एंड आपको विदाउट एग्जॉस्ट का साउंड चेकआउट कराते हैं, एक बार दिखाते हैं कि किस तरीके का साउंड आता है। तो गाइस काफी लाउड साउंड है इसका। फिलहाल तो अभी इसमें बैंड पाइप अटैच करते हैं, फिर आपको साउंड सुनाते हैं बैंड पाइप में कैसा आता है। तो गाइस बैंड पाइप अपना जो है वो अटैच हो चुका है एंड प्रॉब्लम ये आ रही है कि इस वाले सेंसर होल में ये सेंसर लगना चाहिए, बट इसकी चूड़ी जो है वो खराब है। इस सेंसर को बंद करने के लिए हम लोग एक दूसरा लेके आए थे प्लग, आप देख सकते हो इसी साइज का। तो आप ये चेकआउट करो कि इसकी चूड़ी इतनी खराब है कि इसकी जो चूड़ी है वो खराब हो चुकी हैं। आप देख रहे हो बिल्कुल प्लेन हो चुका है। तो इसको तो फिलहाल इसी में अटैच कर देंगे, इसको बंद कर देंगे और इसको यहीं पे अटैच कर दिया। बाकी एग्जॉस्ट का फ्रंट का पाइप इधर लग चुका है एंड एंड का पाइप इधर लग गया है, आप देख सकते हो। बाकी साउंड आपको चेकआउट कराते हैं एक बार। काफ़ी तगड़ा साउंड आ रहा है इसमें। अपने एग्जॉस्ट को ब्लास्ट करते हैं, फिर देखते हैं किस तरीके का साउंड आता है। फाइनली इसमें अटैच कर लिया है हमने अपना एक्रोपॉविक का एग्जॉस्ट एंड इसको हम लगाने वाले हैं बैंड पाइप में। इसको टाइट करते हैं यहाँ पे इसकी चेचेस पे क्लैंप के थ्रू। तो गाइस अब बस इसमें ये स्प्रिंग रह गए हैं अटैच करने के लिए, स्प्रिंग फटाफट अटैच करते हैं फिर आपको साउंड चेकआउट कराते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो जो इसकी स्प्रिंग है वो फाइनली मैंने अटैच कर दी है टाइटली तरीके से, देख सकते हो ऐसा कुछ इंटरफेस रहा है इसका। ज़्यादा इंतजार ना कराते हुए आपको साउंड चेकआउट कराते हैं इसका विद डीबी किलर। तो गाइस इसका डीबी किलर निकाल के अब आपको साउंड चेक कराते हैं। तो गाइस देख रहे हो आप इस तरीके का कुछ साउंड है। अब इसको कंप्लीट करते हैं फिर आपको बाइक रन करके दिखाएंगे किस तरीके का साउंड आ रहा है। इसको अभी कवर वगैरह करते हैं उसके बाद मिलते हैं 2000 years later। तो गाइस फाइनली अभी मैं आ चुका हूँ अपने टोल पे एंड अभी मैं चेक करने वाला हूँ कि आपने रन करते हुए बाइक का साउंड क्या निकलता है। साउंड चेकआउट करो गाइस। तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है भाई, पहले से तो बहुत ज़्यादा पावर में ग्रोथ हुई है यार। यार हेलमेट के अंदर इतना साउंड आ रहा है तो हेलमेट के बाहर कितना साउंड आता होगा, गेस करने वाला पॉइंट है यार। मैं फील कराना चाहता हूँ आप लोगों को कि किस तरीके का साउंड आ रहा है अभी। इसी गियर में उठा दो भाई, ये तो हर गियर में चलने के लिए राजी है यार।
आज के ब्लॉग का एंड करते हैं इसी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे राधे, टेक केयर, बाय बाय।